दोस्तों, बलगम एक लिसलिसा गाढ़ा पदार्थ होता है जो फेफड़ों में पाया जाता है। शरीर में बलगम इसलिए बनता है ताकि ये बलगम आपके फेफड़ों में धूल कणों और बैक्टीरिया को जमने से बचाए और श्वसन तंत्र यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम की रक्षा करे। अगर किसी व्यक्ति के शरीर में बलगम बढ़ जाए तो उसे कई तरह की परेशानियां होने लगती हैं। मरीज को सांस लेने में परेशानी होती है। इसके साथ ही लगातार खांसी और नाक बहने की भी समस्या होती है। इसलिए शरीर में बलगम का बढ़ना सही नहीं है। आपको बता दें कि कोरोना वायरस भी सबसे पहले इसी रेस्पिरेटरी सिस्टम पर हमला करता है, जिससे शरीर में बलगम बढ़ने लगता है। यही कारण है कि कोरोना वायरस के मरीजों में भी खांसी, सांस लेने में तकलीफ और नाक बहने के लक्षण देखे जाते हैं। तो कुछ ऐसे खाने वाली चीजें हैं जो शरीर में बलगम यानी म्यूकस की मात्रा को बढ़ाते हैं। इसके ज्यादा सेवन से बलगम बढ़ेगा तो व्यक्ति के कोरोना वायरस की चपेट में आने का खतरा भी बढ़ेगा। तो इसलिए कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए आपको इन फूड्स का सेवन कम करना चाहिए ताकि बलगम न बढ़े और आपका शरीर वायरस से लड़ने के लिए तैयार रहे। आपको मैं कुछ खाने वाली चीजें बताऊंगा जिससे बलगम बढ़ते हैं और साथ ही ऐसी खाने वाली चीजों के बारे में बताऊंगा जिससे बलगम कम होते हैं। तो आइए देखते हैं कौन कौन सी वो चीजें। दोस्तों, वैसे तो सभी फलों और सब्जियों में प्राकृतिक रूप से पोषक तत्व पाए जाते हैं और ये आपकी सेहत के लिए फायदेमंद भी होते हैं, मगर इनमें से कुछ चीजों का सीमित मात्रा में सेवन करना ठीक रहता है। आमतौर पर आलू, पत्ता गोभी, केला, मक्का यानी स्वीट कॉर्न से बने दूसरे प्रोडक्ट्स आपके फेफड़ों में म्यूकस यानी बलगम को बढ़ा सकते हैं। इसी तरह ब्रेकफास्ट में खाए जाने वाले कुछ आहार जैसे कि ब्रेड, पास्ता, सीरियल्स, अंडे, योगर्ट, बटर, चीज और आइसक्रीम के ज्यादा सेवन से भी फेफड़ों में बलगम बढ़ता है। इसलिए इसका सेवन भी आपको कम मात्रा में ही करना है। इसके अलावा अगर शरीर में बलगम ज्यादा बढ़ा हुआ है तो चाय, कॉफी, सोडा यानी कोल्ड ड्रिंक्स और शराब का ज्यादा सेवन आपके शरीर के लिए घातक माना जाता है। ये सभी पेय पदार्थ बलगम की मात्रा भी बढ़ाते हैं और शरीर की इम्यूनिटी घटाकर आपको कोरोना वायरस के खतरे के और भी करीब ले जाते हैं। इन सभी चीजों के अलावा भी कई आहार हैं जो आपका बलगम बढ़ा सकते हैं। इनमें लाल मांस, मीठी चीजें यानी जो चीनी से बनी हुई होती है और सोयाबीन से बने प्रोडक्ट भी शामिल हैं। तो बताई गई चीजों को अगर आप छोड़ना चाहें तो छोड़ दें या फिर कम खाना चाहें तो कम खाएं। इससे आपके शरीर में बलगम बढ़ने का खतरा कम होगा। लेकिन कुछ ऐसे आहार भी हैं जो शरीर में बढ़े हुए बलगम को कम करने में आपकी हेल्प करेंगे। इसलिए इन चीजों का सेवन आपको ज्यादा करना शुरू कर देना चाहिए। सबसे पहले चीज है दोस्तों विटामिन सी से भरपूर फल और सब्जियां। जी हाँ, विटामिन सी से भरपूर सभी खट्टे फल आपके शरीर में बलगम को घटाते हैं और शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। इसलिए आपको संतरा, मौसम्बी, नींबू, स्ट्रॉबेरी, बेरीज आदि का सेवन खूब करना चाहिए। इसके अलावा हरी सब्जियां, पत्तेदार वाली सब्जियां, टमाटर आदि का सेवन भी खूब करें क्योंकि इनमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बंद श्वसन नली को खोलने का काम करते हैं। इन चीजों के सेवन के अलावा म्यूकस यानी बलगम को बढ़ाने से रोकने का सबसे आसान और सबसे ज्यादा कारगर है और किफायती भी है, वो है आप खूब पानी पीजिए। पानी आपके शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हैं। इसके साथ ही बलगम को भी तरल बनाकर धीरे धीरे अलग अलग रास्तों से शरीर से बाहर करता है। पानी पीने की आदत आपके पूरे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि आप पानी जरूरत से ज्यादा पी लें। आपको जब भी प्यास लगे पानी पीजिए। रोजाना कम से कम 2.5 से 3 लीटर पानी जरूर पीने हैं। तो दोस्तों, ये है बलगम बढ़ाने वाली कुछ चीजें और बलगम कम करने वाले कुछ खाद्य पदार्थ। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।